नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं अमी ब्लॉग। हम आज बात करने वाले हैं चेरी कफ सिरप के बारे में, जिसका मुख्य रूप से सूखी खांसी, गले में खराश, एलर्जी के कारण होने वाली खांसी, छींक, बहती नाक और सिर दर्द, जुकाम से राहत पाने में उपयोग किया जाता है। यह सूखी खांसी और गले खराश के लिए असरदार है। छींक, नाक बहने, आंखों से पानी आना, जुकाम, एलर्जी में कारगर है। यह श्वसन तंत्र में जमाव, जकड़न और सांस लेने की कठिनाइयों को राहत दिलाता है। यह एलर्जी राइनिटिस से जुड़ी खांसी को कम करता है।